अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद फैसल। आप देख रहे हैं बुगलानी इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, ये 5 केवी का इन्वर्टर है, ठीक है। जब इसको 220 वोल्ट पे लगाते हैं, ठीक है, यहाँ पे डीसी करंट, तो हमारी सीरीज़ फुल ऑन हो जाती है। तो ये फुल सीरीज़ क्यों ऑन होती है, ठीक है, इसको ओपन करके देखते हैं इसका क्या मसला है। अच्छा, मैंने इसको सारा बाहर निकाल दिया, ठीक है। आप देख सकते हैं बॉडी इसकी चाइना की थी, ठीक है। अंदर ये लोकल इन्वर्टर है, ठीक है। बहुत से लोग कहते हैं यार ये लोकल इन्वर्टर नहीं यूज़ होते, ठीक है, ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं, हमें चाइना वाला लेना चाहिए, ठीक है। आजकल ये पाकिस्तान में यही हो रहा है, ठीक है। बॉडी चाइना की है, ठीक है, अंदर ये भी लोकल है, ठीक है। तो इसके यहाँ पे एजीबीटी लगे हैं, ठीक है। जब इसको यहाँ से 220 देते हैं ना, ठीक है, तो हमारी सीरीज़ ऑन हो जाती है। तो इसको देखते हैं क्या मसला है इसका, ठीक है। जब भी ये ख़राब होते हैं तो हमारे एजीबीटी ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पहला शॉट है, दूसरा भी शॉट है, ठीक है। तो इसमें दो हमारे एजीबीटी शॉट हैं इसको, तो इसमें ना दो हमारे एजीबीटी ख़राब थे, ठीक है। यहाँ पे लगे हैं 80H65, ठीक है। ये दोनों शॉट हैं, ठीक है। अगर आपके पास दोनों सेम नहीं है, ठीक है, तो आपने चारों आपने सेम लगाने हैं, ठीक है। आपने ना दो हमारे एजीबीटी, ठीक है, शॉर्ट थे, ठीक है। तो ये हमारे बिल्कुल ओके होंगे, ठीक है। जब भी आपके ना एफडी ब्लास्ट हो जाए, ठीक है, ब्लास्ट होने की सूरत में, ठीक है, आपने यहाँ पे लगे, ठीक है, वोल्ट का जिन्नर है, ठीक है। तो ये ख़राब हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे लगे 270 ओम, ठीक है, ये ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। जब ये ब्लास्ट हो जाए, ठीक है, फिर मैं इनको चेक कर लेता हूँ, ठीक है। ये हमारा 15 वोल्ट का जिन्नर, ठीक है, ठीक है। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। अगर इनमें से कोई शॉर्ट होगा तो ठीक है, हमारा ऑटो कपलर भी ख़राब होते हैं, ऑटो कपलर, ठीक है। फिर आपने इनको भी चेंज करना होता है। यहाँ पे 15 वोल्ट का जिन्नर, इनको भी चेंज करना होता है, ठीक है। अगर आप ये 2 शॉट है या 1 शॉट है, ठीक है, या फिर भी आपकी ये बिल्कुल ओके होंगी, ठीक है। तो इसका चेक करने का तरीका ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आपने यहाँ पे गेट वोल्ट किस तरह से चेक करना है, ठीक है। ये हमारी डीसी ब्रिज हो गई, ये हो गया प्लस हमारा, ठीक है। प्लस माइनस मैं इसको लगा रहा हूँ, ठीक है। अगर इनमें से कोई चीज़ शॉर्ट होती ना, तो फिर हमको ये सब कुछ चेंज करना पड़ता, ठीक है। तो मैं सिर्फ आपको चेकिंग के लिए, ठीक है, ये हमारा बटन हो गया ऑन ऑफ का, ठीक है। यहाँ पे इसकी ऑन ऑफ की, ठीक है, मैंने इसको आपस में शॉर्ट कर लिया, ठीक है। ये ऑन ऑफ की तरह काम करता है। तो मैं वो इसके मल्टीमीटर पे चेक करता हूँ इस वाले, ठीक है, ये सही बताता है, ठीक है। अब मैंने इसको सीरीज़ पे लगा दिया, सही हो गया। ये हमारा 78.5 का ग्राउंड हो गया, ठीक है। ये पहला जिनार, यहाँ पे हमारे 15 वोल्ट आते हैं, ठीक है, 15-16, ठीक है, एक बात है, ठीक है। यहाँ पे 6 वोल्ट, सही हो गया। यहाँ पे भी 6, ठीक है। यहाँ पर भी हमारे 15 वोल्ट आएंगे, ठीक है, 15, ठीक है। ज़्यादातर यहाँ पे 14 वोल्ट होते हैं, 15 वोल्ट होते हैं, ठीक है। अगर आपकी सप्लाई ना 15 वोल्ट की है, ठीक है, यहाँ पे 15 वोल्ट आएंगे। अगर आपकी सप्लाई 14 वोल्ट की है तो यहाँ पे 14 वोल्ट है, ठीक है। कम मैक्सिमल आप यहाँ से ना 18 वोल्ट तक सप्लाई लगा सकते हैं। तो ड्राइव हमारी बिल्कुल ओके होगी, ये देखिए, ठीक है, ड्राइव हमारी बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ड्राइव हमारी ठीक है। तो यहाँ पे एजीबीटी लगाते हैं, ठीक है। जब भी आपने इसको चेक किया, ठीक है, ये हमारे कैपेसिटर है, ठीक है, ये चार्ज होते हैं, सही है। आपने ध्यान से इनको डिस्चार्ज करना है, ठीक है। आपके पास इस टाइप का कोई बल्ब हो, ठीक है, ये मेरा 100 वाट का बल्ब है, ये अब ये इसका डिस्चार्ज ख़त्म हो गया। तो मैं यहाँ पे एजीबीटी लगाता हूँ। अच्छा, आपने ना एक चीज़ नोटिस करनी है, ठीक है, ये देखें, ठीक है। आपने इनको लाजमी चेक करना है, ठीक है, ये एक दूसरे पे शॉर्ट ना हो, ठीक है। ये फिर भी हमारा एरर देता है, ठीक हो गया, ये बिल्कुल शॉर्ट नहीं है। तो मैंने लगा दिया है, सब कुछ ओके है। इसकी आउटपुट चेक करते हैं, ये बिल्कुल ओके हो गया आपके सामने, ठीक है।
इसकी फिटिंग करके फिर एलसीडी वगैरह इस पे ऊपर लोड डाल के चेक करते हैं। अभी भी हम इसके ऊपर लोड डाल सकते हैं। ठीक है, ये बिल्कुल रुकी हुई है। ये तो यहाँ पे फैन लगना है। ये इसके ऑन ऑफ की ग्रिप है। ठीक है, ये एलसीडी की ग्रिप है। अगर एलसीडी की ग्रिप उल्टी हो जाए, ठीक है, आप एलसीडी ऑन नहीं होगी, फिर आपने इसको चेंज करना होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सारा पैक कर लिया है। ठीक है, अब इसको मैन पे लगाते हैं। ठीक है, ये ठीक है, एलसीडी भी इसकी ऑन हो गया है। ठीक है, आउटपुट इसके 230 वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, इनपुट पे ये 200 शो कर रहा है। ठीक है, ठीक है, आउटपुट इसकी आ चुकी है। इसके ऊपर लोड डाल के चेक करते हैं। ये 100 वाट का मैंने बल्ब इस पे लगा दिया है। ठीक है, ठीक है, ये वाट शो सही नहीं कर रहा। ठीक है, इसका मसला नहीं है। ठीक है, ये बिल्कुल ओके हो गया।